राजस्थान के हनुमानगढ़ जिले में कुत्तों की लड़ाई पर सट्टा लगाने के आरोप में छापेमारी कर 81 लोगों को गिरफ्तार किया गया। मामला हनुमानगढ़ जिले के टाउन थाना इलाके का है, जहां कांग्रेस नेता के बेटे के फार्म हाउस पर विदेशी डॉग्स की फाइटिंग पर करोड़ों का सट्टा लगाया जा रहा था। बता दें, पुलिस ने विदेशी नस्ल के 19 प्रतिबंधित कुत्तों पर सट्टेबाजी कर रहे 81 लोगों को गिरफ्तार किया। वहीं कुत्तों को फार्म हाउस में निगरानी में रखा गया है। बता दें, पुलिस ने मौके से 15 वाहन भी जब्त किए हैं। कुछ लोगों से लाइसेंस हथियार भी बरामद किए हैं। पुलिस का छापा पड़ने पर कुछ लोग दीवार फांदकर फरार हो गए। हनुमानगढ़ एसीपी असरत अली ने बताया, कांग्रेस के पंचायत समिति सदस्य भानीपुरा बगड़िया के बेटे अमन बगड़िया के फार्म हाउस पर रात करीब 2 बजे पुलिस ने छापा मारा। चकबूरसिंह वाला रोही गाहडू स्थित इस फार्म हाउस में विदेशी नस्ल के प्रतिबंधित खूंखार कुत्तों पर सट्टा लगाया जा रहा था। मौके से दांव लगाते 81 लोगों को गिरफ्तार किया गया। वहीं कई लोग पुलिस का छापा पड़ते ही मौके से दीवार फांदकर फरार हो गए। कुछ लोगों से लाइसेंस हथियार भी बरामद किए गए। वहीं एसीपी ने बताया, शुक्रवार शाम को सूचना मिली कि टाउन क्षेत्र में एक फार्म हाउस पर पंजाब और हरियाणा से कुछ लोग आए हुए हैं, जो देश में प्रतिबंधित नस्ल के कुत्तों की फाइट करवाकर करोड़ों रुपए का दांव लगाएंगे। इस पर सांगरिया सीओ करण सिंह, टाउन सीआई मोनिका बिश्नोई, जंक्शन सीआई सतपाल बिश्नोई की टीम गठित की गई और फार्म हाउस पर दबिश दी, जहां मौजूद लोग कुत्तों की फाइट पर रुपयों का दांव पेच लगा रहे थे। असरत अली ने बताया, सट्टा लगाते पकड़े गए आरोपियों में अधिकतर लोग पंजाब हरियाणा के रहने वाले हैं, जो प्राइवेट गाड़ियों में कुत्तों को लाए थे। कुछ कुत्ते फाइट के कारण घायल अवस्था में मिले। इनका इलाज करवाया जा रहा है। इन कुत्तों को फार्म हाउस में ही पुलिस की निगरानी में रखा गया है। आरोपियों के खिलाफ पशु क्रूरता निवारण अधिनियम और गेमलिक एक्ट के तहत मामला दर्ज कर पूछताछ की जा रही है। एसीपी असरत अली ने बताया, पकड़े गए आरोपियों में सोशल मीडिया पर एक बुल्ली ग्रुप भी बना रखा है, जिसमें करीब 250 मेंबर जुड़े हुए हैं। यह सभी लोग ग्रुप के माध्यम से अलग अलग स्थानों पर थोड़े समय के अंतराल के बाद डॉग्स फाइटिंग निर्धारित करते हैं। एक फाइट में करोड़ों रुपए के दांव पेच लगाए जाते हैं। वहीं एसीपी असरत अली ने आगे बताया कि इस तरह की यह जिले में पहली बड़ी कार्रवाई है, जिसमें डॉग फाइट पर सट्टा लगाते हुए इतनी बड़ी संख्या में लोगों को पकड़ा गया है कि थाने की हवालात भी छोटी पड़ गई और आरोपियों को खुले आसमान के नीचे बिठाया गया। आरोपियों का मेडिकल मुआयना करवाने के लिए पुलिस लाइन में बस बुलानी पड़ी। कई लोगों ने अपने परिचितों को छुड़वाने के लिए सिफारिश भी की। वहीं कुछ स्थानीय नेता भी अपने संपर्क के लोगों को बीच बचाव करने के लिए थाने पहुंचे, लेकिन किसी को छोड़ा नहीं गया।